आर माध्वन का बेटा बनकर नहीं रहना चाहते उनके बेटे, पिता की शैडो में नहीं बल्कि अपना नाम कमाना चाहते हैं वेदान बॉलिवुड आक्टर आर माध्वन के टैलेंटिट बेटे वेदान्त माध्वन इस समय लगातार सूर्ख्यों का हिस्सा बने हुए हैं हाँ वो बात अलग है कि इसके पीछे की वज़ा उनका सिनेमा में डेब्यू नहीं बलकि देश का मान बढ़ाना है आखिरकार आर माध्वन के बेटे ने डेनिश ओपन में देश के लिए गोल्ड और सिल्वर मेडल जो जीता है जिसके बाद से उनकी हर तरफ चर्चा हो रही है सेलिप से लेकर सोशल मीडिया यूजेस तक उनकी तारीफ कर रहे हैं वहीं अब विदान्त ने इतनी बड़ी जीत के बाद खुद एक इंटरिव्यू में अपनी बात रखी है आर माध्वन के बेटे विदान्त माध्वन ने अपनी जीत का सारा क्रेडिट अपने माता-पिता को दिया है साथ ही उन्होंने ये भी बताया है कि वो कभी भी सिर्फ आर माधवन का बेटा बनकर नहीं रहना चाहते थे इस इंटरिव्यू के दौरान वेदांत ने कहा कि मैं अपने पापा की च्छाया में नहीं रहना चाहता था मैं खुद से अपना नाम बनाना और कमाना चाहता था मैं सिफ आर माधवन का बेटा नहीं बनना चाहता था मेरे पेरेंट्स ने मेरे लिए काफी महनत की है वो हमेशा मेरा ध्यान रखते हैं दोनों ही बहुत एफर्ट्स करते हैं मेरे पेरेंट्स ने मेरे लिए बहुत ज़्यादा त्याग किये हैं। दुबई में शिफ्ट होना उन में से एक है। बता दें कि आर माधवन इस साल की शुरुआत में ही बेटे की अच्छी ट्रेनिंग के लिए दुबई शिफ्ट हो गए थे। क्योंकि कोरोना वाइरिस महामारी की वज़ा से मुंबई में बड़े स्विमिंग पूल बंध थे साथ ही कई जगार फैसिलिटीज भी नहीं थी। उन्होंने बताया था कि हम यहां दुबई में वेदान्त के साथ हैं जहां वो बड़े पूल में ट्रेनिंग लेता है। वो ऑलिम्पिक के सपने को सच करने में जुटा है। बता दें कि बॉलिवुड आक्टर आर माधवन तो सिनेमा का नामी चहरा है वहीं उनके बेटे विदान्त एक्टिंग से परे देश के लिए कुछ कर जाने का ज़स्बा रखते हैं। विदान्त ने एक नहीं बल्कि दो-दो मेडल जीत कर देश का नाम रोशन किया है। अलावा विदान्त ने एक पदक जीता है। बहराल इस बात में कोई दोर आये नहीं है कि जिस तरह से माधवन एक होनहार कलाकार है, ठीक उसी तरह से उनके बेटे विदान्त भी बेहर तैलेंटेड है। उन नेशनल लेवल के स्विमर हैं। कुछ महीने पहले ही आर माधवन मुंबई छोड़ कर दुबई में शिफ्ट हुए हैं, ताकि उनके बेटे की ट्रेनिंग में कोई रुकावट ना हो। इसके लिए माधवन परिवार के साथ अगले 5 साल तक दुबई में ही रहेंगे। प्यूर रिपोट इट्वेंटिफोर